ओके सो दिस इज़ अवर जावा 42 और थोड़ी अभी गंदी है क्योंकि अभी दिल्ली होके आई है। तो अभी हम इसका करने वाले हैं डीबी चेक। इसका पहले बता दूं, जो इसका एग्जॉस्ट है वो लेवल 3 पे सेट हो रखा है। तो अगर कुछ लोगों को लगे कि भाई इसकी आवाज़ अलग है, तुमने एग्जॉस्ट लगवाया, ऐसा कुछ नहीं है भाई। ये लेवल 3 पे जो है इसका फ़िल्टर सेट करा हुआ है। रुक जा। दे रैप दे। इस खेल का मैं विलन, हाँ विलन, हाँ विलन। लगूं जैसे अमरीश पुरी, अपनी कला को दी है मैंने भी जान, फिर भी मिला नहीं है नाम, मैंने प्राण जैसे जंजीर तोड़ी। ये बोल मेरे हमदर्द कौन, I'm feeling like I'm Amjad Khan।